वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू एंड सो लेट्स मूव ऑन विद आवर ऑनवर्ड जर्नी ऑफ करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर. गुड मॉर्निंग मैसेजेस फ्रॉम पार्थ, हर्षित, गर्व एज यूजुअल प्रणाम स्टाइल. ओके, वेल टिल नाउ वी हैव डिस्कस्ड major parts of the current chapter as such, the basics of it. And today our journey is a little different. Today we're going to mix up. I mean, if you look at the summary of what we have done resistors, then we have done cells. So last class we were devoting or discussing on maybe cells. There are many cells in series, parallel, mixed, whatever. That was the agenda in yesterday's session. Today our discussion is slightly different. Today's discussion is on electric circuits where capacitor is also there. Okay, so that is the discussion for the day. So that's why we generally give the heading as some kind of what is called as RC circuits. Now, what do you mean by RC circuits really? That in this, apart from of course cell and other things, there will be resistance as well as capacitance. Now, the capacitance as a device, if you look at it, is like this, and there is space in between. So these are not joined up. So therefore, current cannot through and through flow through a resistor. But hold on. Excuse me. Just because I say that current cannot flow through a capacitor does not mean that current cannot flow till the capacitor plates. Ye maine nahi bola. मैंने बोला कि इन दोनों के बीच में से जो स्पेस है इसमें तो खैर करंट नहीं जा पाएंगे, लेकिन यहां पे करंट हो सकता है और यहां पे भी करंट हो सकता है. नाउ दैट माइट बी लिटिल शॉकिंग, यू माइट से ये कैसे चक्कर है जब करंट बीच में रुकावट आ गया, ऑब्स्ट्रक्शन आ गया. ये तो एक ऑफ स्विच ऑफ टाइप का केस हो गया कि इलेक्ट्रिक तार कंटिन्यूस में है ही नहीं. वेल द आंसर टू द क्वेश्चन इज दैट सी अल्टीमेटली अ कैपेसिटर इन जनरल always begins with zero charge, and after some time or maybe immediately depending on the nature of the circuit, the charge on this plate will become probably plus Q and the charge here will be minus Q. How is that happening? Some charge is flowing, so there was some charge is flowing till this plate, and from this plate some other charge is moving away, so there is charge movement. So interestingly, though there is a blockage in between, so there is a gap in between, there is a discontinuity in between. Discontinuity means electrical discontinuity, discontinuity. Yet there is current flowing in the wires connecting the capacitor plate. Now that's something important and interesting. Anna? That's what we want to explore today. So let's start off with a simple, pure capacitive DC circuit. I'm using the word DC. Because this very same topic we are going to talk and discuss even in AC circuits also. So there the discussion will be quite different. Okay, so we'll wait for that. Now, pure capacitive DC circuit, in this, let's say there is a cell of voltage V. There is a switch and there is a capacitor. Mind you, there is no resistor. There is no resistor. Now the question has immediately come up, and that is suction, and that is why is it something that we don't see in a switch? Well, the answer is that in a switch, what happens is that there is no charge holding device. Whereas here, even though charge cannot move between the plates, but it can come and accumulate on the plates. So there could be a limited charge, limited movement. There could be a limited charge movement towards the plate and away from the plate. But switch is not some kind of a device like that. Switch is just a connector or a disconnector. So there is nothing which can hold charge, isn't it? Or there are two plates where we can hold charge. Nothing like that is there in the switch. So switch is either on or off. And if there is no connection between the two points of the switch, I mean, that means if the switch is off, no current will. Okay. So that's the difference. So there is a holding device for charge. So holding device for charge means charge can come and it can hold it. So it is not allowing it to passes. It is not allowing it to pass through like this, but then it can hold it. So during the time that it is from zero
till the time it is at maximum holding capacity, there will be charge coming in or charge going out. So that's what constitutes current. Okay? So let's come back to this. Suppose I say that at t is equal to t naught, suppose this S is put on. Okay? So at t is equal to t naught, S is supposed put on. तो अगर S को put on कर दो यानी switch अगर on हो जाए, है ना? ये V हो गया, ये capacitor हो गया. तो in that case दो चीजों का graph मैं पूछ रहा हूँ. एक है charge versus time और एक है I versus time. ठीक है, इसको draw करो जरा. I'm giving around 10 to 20 seconds to think on it. And draw the two graphs, charge versus time and current versus time. Mind you, there is no resistance. So resistance in this case is zero. Of course, we will move on to a circuit where there is resistance also. But thoda sa ruk jao, abhi filhal koi resistance nahi. So what will be the charge versus time diagram and current versus time diagram? Draw it. Draw kar chuke ho? In that case, let me now proceed with the answer. If you look at the charge, till t is equal to t naught. Now this is t is equal to t naught. Here. There is no charge. Why? Because this switch off. This switch is put on at t is equal to t naught. लेकिन इस बार कोई रेजिस्टेंस नहीं है. तो देखो अल्टीमेटली कैपेसिटर में चार्ज जाना कितना है सीवी. पर रेजिस्टेंस नहीं है तो एकदम से सीवी पहुंच जाएगा. यानी 0 0 0 से एकदम से सीवी हो जाएगा. Like this will be the plate. This is Q is equal to C. एकदम से हो जाएगा मतलब क्या? In a very small interval of time, that is infinitesimally small time. यानी t is equal to zero तक current zero, t is equal to t naught तक current zero, t is equal to t naught के बाद भी current zero. क्यों? उसके बाद देखो charge constant. तो charge versus t का जो slope होता है वही तो current होता. यानी एकदम से बहुत ही infinitesimally small time में एकदम से चार्ज पहुंच गया तो द करंट विल शूट अप. दिस काइंड ऑफ अ करंट विल बी सम काइंड ऑफ इंपल्सिव करंट लाइक दिस. अभी एक्चुअली इनफाइनाइट फॉर डेल्टा टी टेंड्स टू जीरो एंड द आई विल बी टेंडिंग टू इनफिनिटी. दिस इज हाउ वी ड्रॉ इट. यानी एकदम से करंट पहुंच गया. अच्छा हमें पता है कि करंट इनटू टाइम या करंट वर्सेस टी ग्राफ, आई वर्सेस टी ग्राफ का जो एरिया होता है वो चार्ज होता है. चार्ज फाइनाइट है, सीवी चार्ज फाइनाइट है, लेकिन ये ऑलमोस्ट जीरो के तरफ ट्रेंड हो रहा है. यानी ये ऑलमोस्ट इंफिनिटी की तरफ जाएगा. सो इनफाइनाइट करंट, आई मीन थ्योरेटिकल डिस्कशन हो रहा है, इनफाइनाइट टाइम सॉरी इनफाइनाइट करंट फॉर ऑलमोस्ट जीरो इंटरवल ऑफ टाइम. सो दैट मींस वी विल से दैट इन प्रैक्टिस इट विल बी अ वेरी लार्ज करंट for infinitesimally small so it will be very large current for a infinitesimally small interval of. That's what is going to happen in this case. Okay, chalo, so let's move on now. That was about your pure capacitive DC circuit, but then obviously this is a theoretical discussion. Iska to koi practical validity to hai nahi. Now let's move on to the actual one, and that is, let's say, there's a resistance also. So if there is a resistance, obviously itna zyada current to allow nahi karenge. So kya hoga? Well, that is something that we cannot decide so easily. There has to be some kind of mathematical description, and then only we'll get to it. So let's do the mathematics of it, and then remove the graph also. This time, let's not wait till t naught. इस बार तो एक progressive चीज होने वाला है, है ना, descriptive चीज. तो इस बार t is equal to zero पे on कर दो. So the things start happening at t is equal to zero itself. Not that till t is equal to t naught, there is some kind of a dead period. And then the circuit gets activated at T naught.
just leave that aside. That dead period is not so relevant anymore. So I'm only interested only in the part or the development that is going to happen after the switch is put on. So let's put t is equal to 0 as the time when the switch is put on. So now the switch is put on at t is equal to 0. So now what happens is that there will be charge flow so that the capacitor will start accumulating charge. Let us say at some stage, the charge is small q. Okay? And at that time, let's say the current is suppose I. See, it is going to develop by passing some current and then slowly accumulating it in the capacitor. But it's a very dynamic phenomena. So the current that will pass or will flow will be a mixed effort of everything. I mean, capacitor is there, cell is there, resistor is there. It will be a mixed kind of an effort. So therefore, we have to write proper equation. Now, writing proper equation, then try to solve the differential, we will get a differential equation. So write down the differential equation. So can you just send me the differential equation that you get? So that everybody is on board with the same equation. Start here and end like this. Start here like this. So differential equation by using Kirchhoff's law. By using Kirchhoff's law, can you send me the differential equation quickly? Jaldi karo. So I was asked if R is 0. The answer is no. R is very much now a part of the set. Go ahead. Chalo, now let me start by writing the equation. It will be like this, that some I current is, let's say, going. So if I start here, it will be V. First V I. So V plus V minus I R. Minus Q by C is equal to 0. And this I is nothing but the rate of charging of this capacitor, so dQ dt. So therefore, I'm going to write it as V minus dQ dt into R minus Q by C is equal to 0. That is the fundamental differential equation that we're going to do. Abhi is stage mein differential equation to nahi dikh raha na. ये तो जस्ट किर्चॉफ्स लॉ का बेसिक इक्वेशन हो गया, पर अब वो dQ dt लिखते ही डिफरेंशियल इक्वेशन आप दिखता है। चलो तो dQ dt को उधर ले जाता हूं, तो यू हैव dQ dt इज इक्वल टू इनटू r rather, सो r इनटू dQ dt इज इक्वल टू cv माइनस q बाय c, cv माइनस q बाय c। अब इसको थोड़ा सिंपलीफाई किया जाए, यानी dq by cv minus q is equal to 1 upon rc dt. So this can be written as a ln format. We have minus ln cv minus q 0 to q is equal to t by rc. Again applying limits. Actually 0 to q means see the capacitor started with zero charge. And after some time t, let's say the charge has become small q. So that's what we'll looking at. So you have minus ln, or maybe I can take the minus to the other side. So I can just put the limits in. Cv minus q 0, if I put Cv, is equal to minus of t by rc. Ln I can take it to the other side, e to the power minus. So like Cv minus q by Cv is equal to e to the power minus of t by rc. And therefore, q is equal to Cv into 1 minus e to the power minus
That is the charge. Now, what is current actually? Current is dQdt. I dukkha likha mene dQdt. So, I kitna ho jayega? I is equal to dQdt. Is equal to CV by into 1 to chalo chodte hai, aise CV into minus e to the power minus t by RC into minus 1 by RC. R khatam ho gaya. Yani I is, sorry, C khatam ho gaya. Yani minus minus plus ho gaya. So I is equal to V by R into e to the power minus t by RC. So I is equal to V by R into e to the power minus of क्योंकि जगह नहीं है तो इसलिए मैं थोड़ा सा यहां जगह बना रहा हूं. लेट्स सी व्हाट हैपेंस. ठीक है, अगर मैं इसको देखता हूं, इफ आई लुक एट द चार्ट, देयर आर थ्री क्रिटिकल टाइम्स एट व्हिच आई वांटेड टू लुक एट थिंग्स. एट T is equal to zero, Q क्या होगा, I क्या होगा. At T is equal to infinity, Q क्या होगा, I क्या होगा. At T is equal to, there is a special time introduced that is called as tau. इसको हम लोग बोलते हैं time constant. तो देखते हैं क्या क्या चीजें होती. Q is equal to and I is equal to. At T is equal to 0, क्या होगा? At T is equal to 0 होता है तो 1 minus e to the power 0 is 1. तो 1 minus 1, 0. तो Q is equal to 0. V क्या होगा? Sorry, I क्या होगा? V by R into e to the power 0. E to the power 0 is 1. तो V by R. यानी charge 0. Capacitor के T is equal to 0. Obviously, charge 0 से start होता है. तो charge 0. लेकिन करंट है भाई, मतलब सारे चार्ज जीरो करंट. देखो चार्ज जीरो का मतलब है कि चार्ज जीरो से स्टार्ट हो रहा है, और करंट का मतलब तो चार्ज का चेंज, तो चेंज हो रहा है. सो देयरफॉर इट्स नॉन जीरो, नथिंग सरप्राइजिंग. एट टी इज टू इंफिनिटी, अगर मैं इज इट इज माइनस इंफिनिटी करता हूं तो ये तो जीरो होगा. सीवी इनटू 1 माइनस 0 इज सीवी. सो क्यू इज इक्वल टू सी. एंड व्हाट अबाउट आई? आई इज इक्वल टू वी बाय आर इनटू इट इज 0. दैट्स वी बाय आर. इतना बट अब और चार्ज फ्लो नहीं होगा, बिकॉज दिस इज द मैक्सिमम चार्ज दैट द कैपेसिटर कैन हैव बिकॉज ऑफ वोल्टेज ऑफ बैटरी वी. तो इससे बाद चार्ज होगा ही नहीं. अब ये उस मैक्सिमम चार्ज तक पहुंच चुका है सीवी, अब और चार्ज आने वाला नहीं है. और करंट चार्ज नहीं होता है, करंट होता है चार्ज का चेंज, चार्ज का आना जाना. तो अब नहीं होगा, इसलिए क्या होगा, करंट जीरो होगा. दिस इज अ स्पेसिफिक टाइम. ये टाइम थोड़ा सा हम लोग स्टडी करते हैं, देखना कई सारे सर्किट में और कई जगह भी ये टाओ वाला कांसेप्ट आएगा. ये एक ऐसे टाइम है जिससे कि हम अक्रॉस सर्किट्स कंपेयर कर सकते कि किस कैपेसिटर का चार्जिंग जल्दी हो रहा है, फास्ट हो रहा है, स्लो हो रहा है. तो इट्स अ स्टैंडर्ड टाइम वी ऑफन यूज है, लाइक आगे भी देखना इसका जिक्र होगा. And that is at RC. Now you might say RC का choice कहाँ से है? Actually इसको देखते हैं. ये देखो RC. तो T के जगह मैं RC put करता हूँ तो क्या benefit सब? T के जगह RC put करता हूँ तो RC cancel हो गया, इधर minus one हो गया. That's why we deliberately put T is equal to RC. समझ रहे हो ना ये चीज़? तो at T is equal to tau is equal to RC, which is a time constant. ठीक है? Which is a time constant. तो चार्ज कितना हो जाएगा? माइनस वन. तो वन माइनस इधर माइनस वन, इधर माइनस वन इज अराउंड 0.37 के आसपास. तो देखना ये आ जाएगा इक्वल टू 0.63 टाइम्स सीवी. और
यहाँ पे अगर ईट दौर माइनस वन पुट करो मतलब आरसी पुट करो तो ईट दौर माइनस वन होगा तो 0.37% मैंने बोला 0.37 तो आई इज इक्वल टू 0.37 टाइम्स वी बाय आर। ठीक है देख लो अच्छे से तो दैट्स हाउ वी आर गेटिंग द वैल्यूज फॉर चार्ज एंड करंट वेरी इजी। ओके सो चार्ज करंट बोथ फॉर्म अब इसके बेसिस पे तो मैं एक चीज देख रहा हूं इस कैपेसिटर को फुल चार्ज होने में देखो Q is equal to CV is the full charge होने में इनफाइनाइट टाइम लग रहा है कितना टाइम ठीक है ओके नाउ आई हैव सेवरल थिंग्स टू आस्क तो अब हम अगर ग्राफ बनाते हैं तो क्या ग्राफ चार्ज वर्सेस टाइम ये हो गया फाइनल चार्ज सीवी इनिशियल करंट हो गया वी बाय आर एंड इंफिनिटी पे करंट जीरो तो इंफिनिटी टाइम पे जीरो होगा तो इसलिए एसिम्प्टोटिक जाएगा। नाउ दीज आर टू ग्राफ्स ठीक है असक्ष में आज की आरसी से फायदा क्या हुआ एक्चुअली देखो इट्स अ स्टैंडर्ड वैल्यू क्योंकि बाकी रैंडम क्या लोगे 10 सेकंड बाद पूछोगे 15 सेकंड बाद पूछोगे ये एक स्टैंडर्ड वैल्यू है कि वन आरसी मतलब होता है टाइम कांस्टेंट उससे ये आइडिया लग जाता है कि एक सर्किट को 63% चार्ज होने में कितना टाइम लगता है। तो अगर मान लो अक्रॉस द बोर्ड 10 सर्किट है मेरे पास और सबका तुम अगर टाइम कांस्टेंट बता दो तो मैं आइडिया लगा लूंगा कि इसके मतलब ये सर्किट कितना फास्ट चार्ज जिसका टाइम कांस्टेंट कम है यानी वो जल्दी जल्दी चार्ज हो जिसका टाइम कांस्टेंट ज्यादा है यानी वो धीरे धीरे चार्ज हो सो दैट्स अ कंपैरिजन। नाउ यू माइट सी ये कंपैरिजन की जरूरत क्या है जरा सिंपली सोचो तुम अगर 10 अलग अलग सर्किट्स रखोगे विद रेजिस्टेंस तो 10ों में फुल चार्ज होने में इनफाइनाइट टाइम तो 10 के 10 में तो इनफाइनाइट टाइम लग रहा है फुल चार्ज होने में तो अगर मैं कंपेयर करूं तो किस बेस पे कंपेयर करूं किसमें फास्टर चार्ज हो रहा है तो वो कैसे कंपेयर करोगे कैलकुलेट करोगे तो इसलिए एक टाइम कांस्टेंट का आइडिया दे दिया गया किलो जी ये 10 सर्किट्स हैं इनके टाइम कांस्टेंट 6 सेकंड 7 सेकंड 15 सेकंड 10 सेकंड 20 सेकंड 2.5 सेकंड तो जो 2.5 सेकंड वाला है इसको तो थोड़ा जल्दी जल्दी चार्ज अल्टीमेटली 10ों सर्किट में टाइम तो इनफाइनाइट ही लगेगा पर फुल चार्ज वे तो कुछ कंपैरिजन करने के लिए लायक रहा ही नहीं पर जिसका टाइम कांस्टेंट 2.5 सेकंड है और जिसका टाइम कांस्टेंट 7 सेकंड है ये 7 सेकंड वाला स्लोली चार्ज हो और 2.5 सेकंड वाला फास्ट चार्ज हो तो दैट्स अ कंपैरिजन और कोई प्रैक्टिकल इसका वो नहीं है। सो मैं आज किसके मतलब क्या सीवी होना इम्पॉसिबल है सी इट्स अ लैंग्वेज मैं बोलूंगा हाँ पॉसिबल है इन्फिनिटी पे नाउ बिकॉज आई एम सेइंग इन्फिनिटी सो यू माइट इंटरप्रेट कि इसका मतलब कभी नहीं होगा सो बोथ आर राइट इन्फिनिटी पे होगा यानी कभी नहीं होगा आई डोंट थिंक देयर इज मच डिफरेंस है या नहीं बट एनीवे लेट्स मूव ऑन नाउ अभी हमने ग्राफ बनाया दो चीजों का अब मैं एक दो ग्राफ और पूछना चाहूंगा वन इज voltage across capacitance with time and the other is voltage across the resistance with time ठीक है तो हमारे पास formula basically यही है q is equal to cv into 1 minus e to the power minus t by rc और v is sorry i is equal to v by r into e to the power minus
E by RC. तो पहली बात तो कैपेसिटर का वोल्टेज क्या होगा, Q by C, then V into this, यानी exactly इसी को फॉलो करेगा, है ना, यानी ये हो जाएगा V रेजिस्टेंस का वोल्टेज क्या होगा, I into R, यानी ये वाला फॉलो करेगा, है ना, हो गया V, यानी देखा जाए तो इन्हीं का कार्बन कॉपी, मैं इसमें भी हेडिंग चेंज कर सकता हूं, so I don't think that's a major thing, ठीक है, ओके, तो हमने करंट का भी कर लिया और इसका भी, now I'm giving you an interesting concept and that is, देखो ये सेल है, रेजिस्टर है, कैपेसिटर है, देखो रेजिस्टेंस फिक्स्ड है, सेल बैटरी फिक्स्ड है, कैपेसिटेंस के कारण, कैपेसिटेंस के कारण क्या हो रहा है, करंट वेरिएबल हो, तो ध्यान से सुनना इस कंसेप्ट, सेल का वोल्टेज फिक्स है, रेजिस्टेंस फिक्स है, लेकिन फिर भी वेरिएबल करंट हो रहा है, तो हाउ डू रियली एक्सप्लेन इट, हाउ डू रियली एक्सप्लेन इट, इसका एक्सप्लेनेशन ये होता है, वी आर गोइंग टू एज्यूम इन दिस केस एज इफ दिस कैपेसिटेंस इज ऑफरिंग सम काइंड ऑफ अ वेरिएबल रेजिस्टेंस, राइट, टू अंडरस्टैंड, सी हियर इन स्पाइट ऑफ फिक्स्ड वी एंड आर, आई इज वेरिएबल, वी से it is due to variable resistance by capacitor. We say that it is because of the variable resistance due to capacitor. So now I am asking a question, and that is, can you plot the resistance of the capacitance with time t. Now you might say capacitor to capacitor hai, wo kab se resistor ho gaya, na dekho obviously capacitor to resistor nahi hai, lekin ek battery jiska voltage fix hai aur resistance fix hai aur phir bhi variable current hai, tum explain kaise karoge, hai na, normally to hona nahi chahiye, agar ek circuit mein ek battery rakhte ho, cell rakhte ho jiska voltage fix hai aur agar usi mein ek resistance rakhte ho sirf, tab to fixed current hoga, to yahan pe jo variable current hai iske matlab wo koi aur presence ki wajah se ho raha hai, kya present hai, capacitor hai. यानी हम इसको कंसेप्चुअलाइज कर सकते, सी आई एम नॉट सेइंग दैट कैपेसिटर हैज नाउ बिकम सडनली अ रेजिस्टर, आई एम जस्ट सेइंग इट्स अ कंसेप्चुअल रेजिस्टेंस, नॉट द लिटरल रेजिस्टेंस, सो आई कैन एट्रीब्यूट एज इफ द कैपेसिटेंस इज ऑफरिंग सम काइंड ऑफ अ वेरिएबल रेजिस्टेंस, इट्स एन एट्रीब्यूट, ठीक है ना, तो कितना होगा, दैट्स व्हाट वी आर ट्राइंग टू फैदम हियर, है ना, और अदर प्रॉपर्टी ऑफ रेजिस्टेंस, एक्चुअली सेल तो एक ही है, है ना, तो देयरफॉर इट वुड बी बेटर इफ आई ट्रीट इट एज अ कैपेसिटर, सॉरी रेजिस्टर, ओके, आंसर सेट की इसका आंसर हो जाएगा आर इनटू ई टू द पावर टी बाय आर सी माइनस वन, दैट्स राइट, एक्चुअली क्या है, देखो कि मैं इसको पता कैसे लिखूंगा, कि एज इफ द बैटरी इज बीइंग अपोज्ड बाय टू, वन इज अ फिक्स्ड कैपेसिटर, वन इज अ फिक्स्ड रेजिस्टेंस आर, and the other is a variable resistance RC. तो जो करंट बनेगा वो बनेगा V by RC plus R, और वो कितना बनता है, V into e to the power minus T by RC.
बी तो कैंसिल, सॉरी बी बाय आर इंटू ई टू द पावर माइनस टी बाय आर, तो मैं इसको इधर लेके आता हूं, तो आर इंटू ई टू द पावर टी बाय आर सी इज इक्वल टू आर सी प्लस आर, यानी आर सी इज इक्वल टू आर इंटू ई टू द पावर टी बाय आर सी माइनस वन. Now this is interesting. This is interesting in this sense. In this sense, कि अब अगर मैं calculations करता हूँ तो at t is equal to zero, RC is equal to, at t is equal to infinity, RC is equal to, and at t is equal to tau is equal to RC. क्या क्या बन रहा है देखो जरा. अगर मैं t is equal to zero put करता हूँ, t to the power zero is one, one minus one is zero, so the capacitance offers zero resistance. At t is equal to infinity, e to the power infinity minus one, so it offers infinite resistance. And at RC, which is the time constant, its standard value है, तो इसलिए I think standard value भी calculate कर लेता हूँ, तो ये तो RC RC cancel होकर one हो जाएगा, यानी R into. What I'm seeing is that the initial resistance offered by the capacitors is zero. But progressively, the resistance offered by the capacitor is increasing, and it reaches infinite values at t is equal to infinite, and thereby the current becomes equal to zero. That's what we are seeing out. So, this graph how will it become? So, the capacitor's resistance or the resistance offered by the capacitor will tend towards infinity at t is equal to infinity. So that's the concept of resistance. अच्छा, that does not end the discussion. अभी एक और discussion है, और वो है about power. So here, if you look at, there is something which is the power of the cell. भाई cell के अंदर current जा रहा है, तो cell का power होता है. Resistance के अंदर current जा रहा है, तो उससे भी एक power होता है. और energy of the capacitor is continuously increasing, तो एक power वहाँ पे भी. So if you look at carefully in this circuit, Saksham, what you are saying is not wrong. What you are trying to say is that why not explain it as some kind of a cell of variable voltage. ठीक है, that is also an interpretation. तो ऐसे केस में फिर क्या होगा? ना initially उसका interpretation हो जाएगा zero volt का और बाद में हो जाएगा V volt. चलेगा, no issues. ठीक है. Okay, next is that my interested to draw a graphs of power of cell versus time t, power of resistance versus time t, and power of capacitance versus time t. Teen graphs banane. Go ahead. हाँ, तो जो मैं कह रहा था इज दैट लेट्स स्टार्ट विद द ग्राफ फॉर सेल. सेल का पावर क्या होता है? पावर ऑफ सेल इज इक्वल टू वी आई इज इक्वल टू, अच्छा वी तो वी है, चलो आई क्या है? वी बाय आर इंटू ई टू द पावर माइनस ई बाय आर, यानी इक्वल टू वी स्क्वायर बाय आर इंटू ई टू द पावर माइनस ई बाय आर. तो अगर मैं इसका देखता हूं एट वही सेम तीन चीजें, टी इज इक्वल टू जीरो, t is equal to infinity, t is equal to tau, तो जो power of cell होगा वो क्या होगा? v is equal to zero पे क्या होगा? नहीं तो one, यानी v square by r. at t is equal to infinity क्या होगा? ये तो खत्म हो जाएगा, यानी power of cell zero. t is equal to tau पे क्या होगा? ना one upon e If I draw the graph now of power of cell versus time,
ये ग्राफ कुछ कुछ ऐसे, जैसे होता है मतलब इनिशियल हो गया बी स्क्वायर बाय आर, ओके। नाउ लेट्स लुक एट पावर ऑफ रेजिस्टेंस। तो पावर ऑफ रेजिस्टेंस क्या होगा? पावर ऑफ रेजिस्टेंस इज इक्वल टू आई स्क्वायर आर। तो क्या हो जाएगा? बी स्क्वायर बाय आर इंटू ई टू द पावर माइनस 2t by r, ठीक है। तो v square by r into e to the power minus 2t by r. अब इसका मतलब क्या हुआ कि t is equal to zero पे तो वही हो रहा है। तो t is equal to zero पे power of resistance is equal to v square by r. ये t is equal to zero पे तो दोनों सेम ही आ रहा है। और t is equal to infinity पे power of resistance zero आ रहा है। वो तो चलो खैर सेल का भी zero है। t is equal to tau पे पावर ऑफ रेजिस्टेंस हो गया 1 अपॉन ई स्क्वायर, है ना? क्योंकि ई टू द माइनस टाउ करोगे तो माइनस 2 आ गया, तो यानी 1 बाय ई स्क्वायर इनटू वी स्क्वायर बाय आर। तो मैं एक चीज देख रहा हूं, इस दैट यहां पे जो है ना ये डबल पावर मतलब माइनस ट्वाइस है। इसके अगर ई टू द माइनस टी बाय आर से तो इसके ई टू द माइनस 2 टी बाय आर से, तो यानी ये कम वैल्यू माइनस में ज्यादा होने का, पावर में माइनस का वैल्यू ज्यादा होना और ऊपर से बेस 1 से ग्रेटर होना मींस वैल्यू इज कम। और एक चीज इंटरेस्टिंग, स्टार्टिंग दोनों का वी स्क्वायर बाय आर, एंडिंग दोनों का सेम है, लेकिन बीच में ये वन अपॉन ये वन अपॉन ई स्क्वायर है, यानी नीचे से जाएगा। चल नो इश्यूज। तो यानी इसको मैं ड्रॉ करूंगा ऐसे, ठीक है? हम देख लेते सर, हैंड्रॉन पिक्चर है तो कांट डू मच। ये ऊपर वाला हो गया पावर ऑफ सेल, नीचे वाला हो गया पावर ऑफ रेजिस्टेंस। वैसे लॉजिकली एक चीज बताओ, अगर सेल ने कुछ पावर दिया है तो कहां जा रहे हो? कुछ रेजिस्टेंस में जाएगा तो कुछ कैपेसिटर में जाएगा, थर्ड ऑप्शन तो है नहीं। तो देयरफॉर नाउ आई विल से पावर ऑफ कैपेसिटर इज इक्वल टू पावर ऑफ सेल माइनस पावर ऑफ रेजिस्टेंस। देखो ये जो माइनस वाला पार्ट वो एक्चुअली है क्या? अगर मैं ग्राफ में देखता हूं तो इट इज अ स्पेस इन बिटवीन, है नहीं? तो पावर ऑफ रेजिस्टेंस अगर मैं पावर ऑफ कैपेसिटेंस का कैलकुलेशन करूं तो देखो पावर ऑफ कैपेसिटेंस क्या हो रहा है, एट टी इज इक्वल टू जीरो जीरो आ रहा। क्यों? क्योंकि दोनों को माइनस करना है। पावर ऑफ सेल भी वी स्क्वायर पे आ रहे हैं, पावर ऑफ रेजिस्टेंस भी देखो वी स्क्वायर पे आ रहे हैं, तो जीरो। पावर ऑफ कैपेसिटेंस एट टी इज इक्वल टू इंफिनिटी वो भी जीरो आएगा। क्यों? क्योंकि टी इज इक्वल टू इंफिनिटी पे पावर ऑफ रेजिस्टेंस भी जीरो है, पावर ऑफ सेल भी जीरो है, दोनों को माइनस ही तो करना है ना। अगर देयर आर सम क्वेश्चंस, वन इज फ्रॉम देहम। They have asked is that why are we not taking capacitance in power of cell? मतलब ले तो रहे, in the sense कि it has to be taken in a appropriate way ना। Basically power supply कौन कर रहा है? Cell कर रहा है। Capacitance तो supply नहीं कर रहा ना, capacitance तो store कर रहा, तो बचा रहा। तो cell ने जो power दिया उसके वजह से current flow हुआ। अब वो current flow के चक्कर में resistance में भी तो थोड़ा सा heat produce होगा, यानी वहां पे कुछ power का वो हो गया, utilization हो गया, और जो बाकी है वो कैपेसिटर में जाएगा। यही तो मैंने लिखा है, पावर ऑफ कैपेसिटर विल बी व्हाट, पावर ऑफ सेल माइनस पावर ऑफ रेजिस्टेंस। वो एक्चुअल रिलेशनशिप है, पावर ऑफ सेल इज इक्वल टू पावर ऑफ कैपेसिटर प्लस रेजिस्टेंस। तो वो तो हम अपने तरीके से लिखेंगे, पावर ऑफ कैपेसिटर इज इक्वल टू पावर ऑफ सेल माइनस पावर ऑफ रेजिस्टेंस, वो तो चलता है। तो मैं देख रहा हूं कि यू नो ये आ गया, एंड एट टी इज इक्वल टू टाउ कितना आ रहा, द सेल का 1 बाय ई और इसका 1 बाय ई स्क्वायर, यानी क्या आ रहा है, v square by r into 1 by e minus 1 by e square. ठीक है, देख लो। ठीक है, v square by r into 1 by e minus
1 by E square. So that's what the case is. Okay. So मैं इसका मतलब देख रहा हूं कि पावर ऑफ कैपेसिटर स्टार्ट जीरो से हो रहा है, एंड भी जीरो से हो रहा है, पर बीच में जीरो तो ऑब्वियसली नहीं होगा, फाइनाइट होगा, है ना. एंड यू वुड लाइक टू स्टडी द मैथमेटिक्स ऑफ, सो लेट्स सी दैट. सोम हैज आस्क्ड की एक बार आई स्क्वायर आर के बाद बता दो. आई स्क्वायर आर, देखो आई स्क्वायर आर में आई तो वो है ना, ये वाला आई तो ये है, इसको स्क्वायर करो तो ये आई स्क्वायर है ना इनटू आर करके देखो ये आए, वो कुछ नहीं स्क्वायर करो तो माइनस टू टी बाई आर सी, वही तो आ रहा है. हाँ, तो जो मैं कह रहा था इज दैट पावर ऑफ कैपेसिटेंस is little interesting. Interesting in this sense, कि power of capacitance zero से start होगा, end zero से होगा. लेकिन बीच में देखो कैसे हो रहा है, ये है power of capacitance. ये जो vertical lines draw कर रहा हूँ ये है power of capacitance. तो जरा ध्यान से देखो, इसके values बड़े interesting. Power of capacitance यहाँ पे zero है. यहाँ पे इस लाइन के लेंथ के बराबर है, उसके बाद ऐसे हुआ, फिर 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 उसके बाद देखो फिर से खटने लगा. यानी मैं देख रहा हूं कि पावर ऑफ कैपेसिटेंस इज बिहेविंग इंटरेस्टिंग. इट स्टार्ट्स फ्रॉम जीरो, देन इंक्रीजेस एंड देन अगेन डिक्रीजेस बैक टू जीरो. दैट्स इंटरेस्टिंग, दैट्स इंटरेस्टिंग, ठीक है ना, दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग. तो देयरफॉर पावर ऑफ कैपेसिटेंस जो है बढ़ के फिर वापस कम होके फिर जीरो हो रहा है. यानी अगर मैं इसका ग्राफ ड्रॉ करूंगा तो ग्राफ विल बी समव्हाट लाइक दिस. जो भी है, यानी पावर ऑफ कैपेसिटेंस में एक मैक्सिमा आएगा, ठीक है ना. तो पावर ऑफ कैपेसिटेंस में एक मैक्सिमा आएगा, अब हमारा नेक्स्ट टारगेट है उस मैक्सिमा को निकालना. तो पहली बात तो पावर ऑफ कैपेसिटेंस का एक्सप्रेशन लिखेंगे, है ना. पावर ऑफ कैपेसिटेंस का एक्सप्रेशन हो गया v स्क्वायर बाय r इनटू ई टू द पावर माइनस t बाय rc माइनस v स्क्वायर बाय r इनटू ई टू द पावर माइनस 2t बाय rc. ये पावर ऑफ कैपेसिटेंस. एक काम करते हैं, इसको डिफरेंशिएट करते हैं, है ना. तो डी पी डी है ना, तो वी स्क्वायर बाय आर तो चलो कॉमन आ जाएगा, वी स्क्वायर बाय आर इंटू ई टू द माइनस टी बाय आर सी हो जाएगा माइनस वन बाय आर सी इंटू ई टू द पावर माइनस टी बाय आर सी. या तो ये माइनस ये प्लस हो जाए, प्लस ठीक है ना, टू बाय आर सी इंटू ई टू द पावर माइनस टू टी बाय आर सी, और इसको जीरो करना पड़ेगा. हमें काम करो माइनस टी बाय आर सी और बाहर निकाल दो, बी स्क्वायर बाय आर इंटू ई टू द पावर माइनस टी बाय आर सी बाहर निकाल दो, तो क्या बचेगा, है ना, माइनस वन प्लस 2 into the e to the power minus t by rc is equal to 0. ठीक है, ये मिल. तो अगर मैं इस पे log लेता हूं, है ना, तो उधर चला जाएगा, यानी e to the power minus t by rc is equal to 1 upon 2. अब अगर मैं दोनों तरफ log ले लेता हूं, दोनों तरफ लॉग लेता हूं तो आ जाएगा माइनस ऑफ टी बाय आर सी इज इक्वल टू एल एन आर, यानी माइनस एल एन टू, यानी टी इज इक्वल टू आर सी एल एन.
ठीक है, सो यू आर फाइनली टी इज इक्वल टू आर सी एल एन टू, बिल्कुल देम यू आर राइट, ठीक है. सो देयरफॉर वी आर गेटिंग अ टाइम इन विच द पावर ऑफ द कैपेसिटेंस विल बी मैक्सिमम. कब होगा? एट टी इज इक्वल टू आर सी एल एन टू, यानी ये जो पॉइंट है ये हो गया टी इज इक्वल टू RCL, ठीक है. तो ये मोटा मोटा हो गया ग्राफ ऑफ हाउ द कैपेसिटर गेट्स स्लोली चार्ज्ड अप, ठीक है ना. अच्छा, एक लास्ट चीज हम इसमें स्टडी करना चाहते हैं, एंड दैट इज यू नो देयर इज सम पावर बीइंग जनरेटेड इन द रेजिस्टेंस, है ना. देयर इज सम पावर बीइंग जनरेटेड इन द रेजिस्टेंस ऑल अक्रॉस द टाइम. ये T इज इक्वल जीरो से करंट फ्लो स्टार्ट होता है और वो करंट तो कंटिन्यूअसली फ्लो हो ही रहा है. Therefore, there will be always some power dissipation at the resistance. और वो हमें पता है, उसका formula अभी हमने देखा था, इस पर R करके V square by. तो मैं जानना चाहता हूँ, find out the total heat evolved in resistance. तो क्या होगा? The power of the resistance अभी हमने निकाला था V square by R into E to the power minus 2T by R. तो P into dt is the heat involved, evolved in a dt time. उसको इंटीग्रेट करेंगे. तो total heat जो involved होगा, that is equal to integration of power of resistance into dt, 0 to infinity, is equal to 0 to infinity. Now power of resistance is how much? This one. V square by R into e to the power minus 2t by RC dt is equal to V square by R, और ये जो इंटीग्रेशन होगा बाहर आएगा तो डिवीजन में जाएगा माइनस 2 by RC, और इसका इंटीग्रेशन तो एज इट इज रहेगा e to the power माइनस 2t by RC 0 to infinity, ठीक है. अब इसके लिमिट्स पुट किया जाए तो ये आर तो कैंसिल हो गया, यानी माइनस ऑफ सी वी स्क्वायर बाय टू माइनस ऑफ सी वी स्क्वायर बाय टू इंटू, अगर मैं इन्फिनिटी पुट करता हूं तो इधर माइनस इन्फिनिटी क्या होता है? जीरो. माइनस अगर जीरो पुट करता हूं तो इधर दोबारा जीरो करता हुआ, है ना. सो इट विल बिकम इक्वल टू will become equal to now this is interesting in this way. Yaad karke dekho, ek capacitance jab charge hota hai, it's like this. So agar voltage V hota hai aur iska C hota hai, yani iska jo final charge hota hai wo to pata hai CV, yani is battery ke through kitna, yani work done by cell kitna hota hai, CV into V is equal to CV square. And energy stored in the capacitor क्या होता है? CV square by 2. तो देखो क्या हो रहा है, 50% lost हो रहा है, 50% lost हो रहा है ना, क्योंकि CV square में से देखो आधा ही store हो रहा है capacitor में, CV square by 2. So the question mark is obviously natural, and that is बाकी आधा कहाँ? तो बाकी आधा ये है ना, it is getting evolved as heat through the resistor. So, zero se leke infinity tak resistance mein continuous current flow hua hai, bhale hi thoda kam values hua hai baad mein, shuru mein zyada current hota hai aur baad mein values kam ho jata hai, that's okay. But the total heat evolved through the resistor is equal to CV square by 2, and therefore they reconcile. Ab reconcile ho, ye work done by the cell CV square, capacitor aadha store kar raha hai CV square by 2 aur baki aadha resistance ke through evolved. So that is a complete analysis. That is a complete analysis of, RC circuit. लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है ना, कैपेसिटर चार्ज हो रहा है, जीरो से लेके चार्ज हो रहा है. इसलिए हम लोग इसका जो हेडिंग देते हैं फाइनली, इनिशियली आई टोल्ड यू दैट द हेडिंग इज आरसी सर्किट, बट अब मैं थोड़ा सा स्पेसिफिक हेडिंग कर दूंगा, एंड दैट इज आरसी सर्किट
charging. RC circuit charging means circuit अब धीरे धीरे charge up हो रहा है, ठीक है। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इसके बाद एक डिस्चार्जिंग का भी आएगा। मान लो कैपेसिटर यूज किया और रेजिस्टेंस यूज कर उसको डिस्चार्ज कर। अगर याद करें तो जब कैपेसिटर इंट्रोड्यूस किया तो मैंने बताया था कि एक फ्लैश बल्ब में होता क्या, एक फ्लैश बल्ब में बैटरी से कैपेसिटर चार्ज अप, तो उसमें यही एग्जैक्टली होता है चार्जिंग। फिर स्टार्ट स्टोरिंग एनर्जी, जब वो पूरा चार्ज हो जाता है उसके बाद हम लोग फ्लैश बल्ब ऑपरेट करते हैं। तो बल्ब इज लाइक अ रेजिस्टेंस, कैपेसिटर इज हैविंग द स्टोर्ड एनर्जी, तो वो क्या करता है रेजिस्टेंस के थ्रू अपना सारा चार्ज को डिस्चार्ज करा के करंट के फॉर्म में करके फ्लैश बल्ब को ऑन करता है, ठीक है। और इन द प्रोसेस खुद जो है पूरा पूरा डिस्चार्ज हो जाता है, यानी उसका एनर्जी खत्म हो जाता है। सो दैट्स व्हाट इज द रिवर्स नाउ। एक होता है जीरो चार्ज से चार्ज बढ़ाना, वी कॉल इट एज चार्जिंग, और इसके बाद हम लोग करेंगे उल्टा, दैट इज इनिशियल चार्ज से फाइनल चार्ज घटाना, कैसे चार्ज घटता है, that will be called as discharge. But anyway, today's topic won't be on discharging. Today we will be discussing on charging only. A small question. Let's see the answers. Suppose मैं कहता हूँ कि मेरे पास एक circuit है, ठीक है, 2 ohm, 4 ohm, 6 ohm, 48 volt, 60 volt, ठीक है। यहां का करंट मैं लिख रहा हूं I1, I2, I3। तो यू हैव टू टेल मी देयर मैन आस्क इन डिस्चार्जिंग विल द करंट डायरेक्शन रिवर्स। एक्चुअली ना ये लैंग्वेज उतना अच्छा नहीं है क्योंकि देखो वो तो डिपेंड करता है तुमने इनिशियल सेटिंग ऑफ द कैपेसिटर कैसे की। बस इतना ही होगा कि कैपेसिटर के पॉजिटिव प्लेट से सर्किट के थ्रू नेगेटिव प्लेट में करंट जाए, वो अलग बात है कि इलेक्ट्रॉन्स क्या होगा फिर नेगेटिव प्लेट से पॉजिटिव प्लेट की तरफ जाएंगे थ्रू द सर्किट, तो दोनों ही ट्रू होता है मालूम ही। हाँ, तो जो मैं पूछने वाला हूँ वो ये है कि t=0 और इन्फिनिटी पे दोनों के करंट्स कैसे, लाइक I1, I2, I3, एक t=0 पे और एक इंफिनिटी। एक्चुअली कैपेसिटेंस के ना वैल्यू पे डिपेंड नहीं करे, तो इसे टी जो जीरो और इन्फिनिटी पूछा, अगर बीच में पूछोगे तो ऑफकोर्स कैपेसिटेंस पे डिपेंड करे। सिर्फ मैंने टी जो जीरो और इन्फिनिटी पूछा, उसमें कैपेसिटेंस का कोई रोल नहीं है, कुछ C1 C2 कुछ भी ले उसे फर्क नहीं पड़ता। हाँ, रेजिस्टेंस में फर्क पड़ेगा, 2 ohm, 4 ohm, 6 ohm, 60 volt। और ये पूरा रास्ता मिल जाएगा। टी जीरो जीरो की बात कर रहा हूं मैं, सिर्फ टी जीरो जीरो, तो 6 और 60 10, यानी आई 10 एम्पीयर और आई 2 भी 10 है, इसमें से निकल जाएगा, बंद हो जाएगा बाकी सर्किट्स, क्योंकि बाकी में कुछ तो रेजिस्टेंस है ना, और ये रेजिस्टेंस फ्री है और तीनों पैरेलल में, तो देखो रेजिस्टेंस फ्री वाले पाथ से ही निकलेंगे।
नेक्स्ट इसमें इंफिनिटी पे कैमरा देखो, इसका कैपेसिटेंस, इसका रेजिस्टेंस इंफिनिटी है, इसका भी इंफिनिटी, यानी इन दोनों में से कुछ नहीं जाएगा, सारा इसमें से जाएगा। अब 6 और 4 10 ओम हो, इसमें से कुछ नहीं जाएगा, इसमें से भी कुछ नहीं जाएगा, इसमें से जाएंगे, ठीक है। तो 6 और 4 10 ओम, 60 वोल्ट 10 ओम, 6 एम्पियर, ये 6 हो जाएगा और ये 6 हो जाएगा, तो यानी ये 6 एम्पियर हो गया, I1 0 I2 0, और ये हो जाएगा। This is what is going to happen. Arjun has asked for 2 ohm or 4 ohm क्यों नहीं लिए? देखो, जब करंट यहां पे आता है और उसके पास 3 रास्ते मिलते हैं, 1 2 3, और अगर एक रास्ता बिना रेजिस्टेंस का मिलता है तब तो बाकी रेजिस्टेंस वाले में से जाएंगे ही नहीं। देखो, अगर तीनों रेजिस्टेंस वाले होता है कम ज्यादा, तो इन दैट केस करंट ज्यादा कम में डिवाइड होगा, वो तो अलग है। पर अगर मान लो 3 रास्ते हैं, 2 में रेजिस्टेंस और 1 में रेजिस्टेंस ही नहीं है, तब तो इन दैट केस वो रेजिस्टेंस वाले से कुछ नहीं जाएगा और बिना रेजिस्टेंस वाले पाथ से सब निकल जाएगा। दैट्स व्हाट इज हैपनिंग इन दिस केस, ठीक है ना? एंड रेस्ट आई थिंक यू कैन फॉलो। देख लो, 10 0 10 0 6 0 0 6, दैट इज गोइंग टू बी द फाइनल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ करंट्स इन दिस पर्टिकुलर केस, ठीक है। चलो, आज के लिए इतना ही। फिर दैट्स व्हाट वी विल हैव फॉर टुडे एज फार एज द डिस्कशन ऑफ आरसी सर्किट इज कंसर्न। अभी पूरा खत्म नहीं हुआ है, जिसको हम लोग अब जो है कल कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। चलो, दैट्स इट फॉर टुडे, थैंक यू वेरी मच, हैव अ गुड डे। सो मच आस्किंग, कैपेसिटर का रेजिस्टेंस 0 क्यों हुआ? अभी थोड़ी देर पहले देखा था ना कि कैपेसिटर का रेजिस्टेंस t = 0 पे 0 होता है और t = ∞ पे इनफाइनाइट होता है, तो मैं उसी प्रॉपर्टी को यूज करता हूं। अभी थोड़ी देर पहले तो मैथमेटिकली किया था, है ना? चलो, दैट्स इट फॉर टुडे, हैव अ गुड डे, एंजॉय योरसेल्फ।